हो गया वीडियो स्लो कुछ करो तो कुछ तो करो बिना क्या कुछ करके हाँ ये फोटो अच्छा है आगे देखिए ये हम लोग अभी जंगल में जंगल में हम लोग कर रहा है चिकन रोस्टिंग इसको बोलता है रियल लाइफ थोड़ा व्यू दिखा दियो व्यू दिखा दो थोड़ा कोई कोई लोग यहाँ नहा भी रहे पोस्ट कैसे करते हैं यहाँ से अरे यार रुको ना मत जाओ हमको खींच रहा है क्या नहीं हम वीडियो ले रहे हैं देखो ये लोग कोई कोई नहा भी रहे और हम नहाने वाला है अभी नहाने वाला है पानी बहुत गंदा है लेकिन बैक टू यू कोई कोई तो अभी डाइव भी मारेगा डाइव मारने वाला है ये देखो यहाँ पे डाइव नहीं मारेगा मारो ना हमको दो ना कुछ मत बोला गाइस ये देखिए यहाँ पे चल रहा है चिकन रोस्टिंग और इतना सुंदर नेचर के बीच में अरुणाचल में व्यू है कितना मज़ा दिखा सकते हैं आप व्यू दिखा दो थोड़ा ये देखिए व्यू कितना मज़ा आप यहाँ साइड में नहा सकते हैं साइड में नहा भी सकते हैं और चिकन रोस्टिंग चल रहा है हम लोग का कितना मज़ा चिकन रोस्टिंग इसको ही लाइफ बोलता है एंजॉय योर लाइफ गाइस चलिए हम लोग खा लेते हैं बाद में मिलेंगे